everyone, welcome to my channel. Before we begin the session, I urge you to subscribe to our channel and click on the bell icon to ensure you don't miss of our future session. So guys, UPRV USA का जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था उसका जो फाइनल रिजल्ट है टाइपिंग टेस्ट का वो आ गया है। तो देख सकते हैं आप रिजल्ट ऑफ टाइपिंग टेस्ट में जितने भी ये रोल नंबर दे रखे हैं असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर्स में जितना भी ये दे रखा है, ठीक है, रोल नंबर वाइज दे रखे हैं, यही इस रिजल्ट में पास हुए हैं। तो आप जल्दी से इसे चेक कर लीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय टू ऑल, थैंक यू।